हैदराबाद पुलिस ने आईटी कंपनीज को एडवाइस किया है कि एम्प्लॉयज को वर्क फ्रॉम होम अलाउ करें, क्योंकि आईएमडी ने 26 और 27 सितंबर के लिए हैवी रेनफॉल अलर्ट दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक मॉडरेट टू हैवी रेन्स के साथ 50 किलोमीटर पर आवर तक के गस्टी विंड्स आने का चांस है, जिससे लो लाइंग एरियाज में वाटर लॉगिंग हो सकती है। मल्टीपल फ्लाइट्स डाइवर्ट करनी पड़ी हैं और तेलंगाना के डिस्ट्रिक्ट्स जैसे आदिलाबाद, वारंगल और भद्राद्री में 2 अक्टूबर तक हैवी रेनफॉल का फोरकास्ट है। अथॉरिटीज ने सिटीजन्स को अलर्ट और प्रिपेयर्ड रहने की अपील की है।